इलेक्ट्रीशियन भाइयों से इस एसी टेक्नीशियन की एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप एसी का काम कर सकते हैं तो ही एसी का काम पकड़ा करें, और अगर नहीं कर सकते तो बराए मेहरबानी किसी का मकान और किसी का काम खराब ना करें। ये जो पाइप है ये एक बिजली वाले ने डाला है। ड्रेन पाइप आप देख सकते हैं, ड्रेन पाइप का बॉटम 25 इंची पर आ रहा है और कॉपर पाइप का बॉटम 20 इंची पर आ रहा है, यानी कि 5 इंच पाइप ऊपर है कॉपर का और 5 इंच डाउन है ड्रेन का। ऊपर से लेवल और सेंटर करने के लिए झिरी अलग करनी पड़ी।